हेलो बच्चों, देखो ये क्या इतने सारे खिलौने। अरे दोस्तों, मैं और मिनी कार घूम के आते हैं टहल के। अभी इधर ही से आने हैं, तो चलो 5 स्कॉर्पियो भैया और आगे चलो, और आगे घूमने चलते हैं। अरे स्कॉर्पियो भैया, ये देखो कितना अच्छा। वो वाह, ये देखो गुफा के पास मैं जा रहा हूँ। अरे मॉन्स्टर ने मुझे खींच लिया। अरे मैंने तो देख लिया है, चलो मैं नहीं जाऊंगा, मैं जा रहा हूँ, इसके दोस्तों को बुला के ला रहा हूँ। अरे वो तो फिर मरते मर गया होगा। अरे दोस्तों मिनी कार मरने वाला है, जल्दी चलो तुम, नहीं तो गुफे में का मॉन्स्टर उसे खा जाएगा, मार डालेगा। ठीक है, हम जल्दी चलते हैं, चलो हम चलते हैं हमारे दोस्त को बचाने। अरे अभी हम दोनों भी आ रहे हैं, बाकी हैं। अरे मॉन्स्टर बाहर निकलो, मॉन्स्टर है कि नहीं? अरे इसमें तो सबसे मॉन्स्टर। चलो मैं अभी इसे को पलट देता हूँ। अरे कोई मेरे को, अरे ये तो मेरे को पकड़ लिया। अरे खींच मत लेना। अरे इसने तो मेरे को भी खींच लिया। अरे उसने तो मिनी जेसीबी को भी पकड़ लिया। अब क्या करें? अब ये हमारा कार आ रहा है। अरे मैं पहुंच गया। अरे दोस्तों, मैं अभी इसे मिसाइल से उड़ा दे रहा हूँ। चलो मैं अभी इसे मिसाइल से उड़ा दूंगा। अरे नहीं, तुम मत उड़ाओ, इसमें हमारे दोस्त हैं। अरे रुको, अरे मैं भी जा रहा हूँ, नहीं जाऊंगा, नहीं तो मेरे को भी खींच ले। चलो दोस्तों, हम एक साथ मिल के तोड़ेंगे तो वो कुछ नहीं कर पाएंगे। चलो हम एक साथ तोड़ते हैं। यो अरे हम नहीं तोड़ पा रहे हैं। नहीं, मुझे मत तोड़ो। ये क्यों? तुम पहले हमारे दोस्त को लौटाओ। ठीक है, मैं लौटाता हूँ। जल्दी लौटाओ। दोस्तों पीछे हटो। मिनी कार तुम जल्दी आओ। अरे जैसे भी तुम जल्दी आओ, ज्यादा होशियारी मत दिखाना आज के बाद से। थैंक यू। तुमने खींचा क्यों इनको? मैं ये सबको तंग करने के लिए पकड़ता हूँ, क्योंकि मैं ये सबको सिर्फ नुकसान पहुँचाता हूँ, उसके बाद ये सबको छोड़ देता हूँ और मैं किसी को कुछ नहीं करता। अरे दोस्तों, अगर ये इस तरह रहेगा तो ये और कारों को नुकसान पहुंचाएगा। इससे अच्छा तो हम इसे तोड़ देते हैं। चलो दोस्तों, इसे तोड़ो, जल्दी तोड़ो। अरे ये तो टूट ही नहीं रहा। चलो, ये उलट दिया, ये तो टूट गया, ये हमने तोड़ दिया। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें।